हाय फ्रेंड। आप तो मेरे थंबनेल देख कर के आप जान ही चुके होंगे कि मैं किस चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ। आज जो मैं बात करने वाला हूँ कि दूसरे का कॉल अपने मोबाइल पे कैसे सीखे। लेकिन उससे पहले मैं इसमें बताने वाला हूँ कि अपने मोबाइल से किसी और के मोबाइल से कॉल लगाते हैं तो मेरा नंबर ना जाए, कोई अननोन नंबर जाए। तो उस इससे पहले जानने के पहले उसको पहले हमको जानना ज़रूरी होगा, क्योंकि बहुत सारा आप वीडियो को सर्च करते हैं तो बहुत सारा मिल जाता है और आप उसमें लगता है कि कौन सा देखें। तो देखिए, मैं एक ही ऐप से 2 बात बताऊँगा, तो वीडियो को अंत तक देख पाएँगे तभी ये काम आप कर पाएँगे, नहीं तो थोड़ा-सा भी मिस करेंगे तो और सारे वीडियो देखते रह जाएँगे, लेकिन आपको लाभ कुछ भी नहीं होने वाला है। तो चलिए मैं चलते हैं अपने होम पेज पर मोबाइल का। एक बात और, अगर मेरे चैनल पर नई बार विज़िट कर रहे हैं तो चैनल पर को सब्सक्राइब कर ले, और वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इनसे क्या होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। और एक बात और कहना चाहते हैं दोस्त कि इस पे मैं टेक्निकल के साथ साथ कुछ एजुकेशन का वीडियो भी अपलोड करते हैं। और आपको जो भी हो, हिंदी में चाहिए या इंग्लिश में, जो भी हो, 10th क्लास 12th क्लास कंप्यूटर या इंजीनियरिंग का जो भी हो, आप उसमें कमेंट में लिख करके आप टॉपिक का नाम भेज दीजिए, उसका मैं वीडियो आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। चलिए, तो मैं आ गया अपने मोबाइल के होम पेज पे। सबसे पहले क्या करेंगे हम कि जाएंगे अपने प्ले स्टोर पर। और आप लोग उस ऐप का नाम शायद जाने होंगे लेकिन कभी यूज नहीं किए हैं, तो अगर यूज नहीं किए हैं तो आज जान लीजिए। और सर्च बार में जाएंगे और सर्च बार में जाने के बाद सिर्फ लिखेंगे इंडो कॉल, ENDO स्पेस करेंगे कॉल, CALL। जैसे ही इतना लिख करके सर्च कीजिएगा तो आपको सबसे पहला ही देख लीजिएगा इसका कैसा है। बहुत सारा ऐप ऐसा मिलेगा लेकिन आपको कोई भी ऐसा नहीं करना है। सिर्फ एक ही को ऐप को आपको देखिए, यहाँ पे भी इंडो कॉल है बूस्टर, तो इसको नहीं, आपको ऊपर वाले को क्या कर देना है, इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं क्या किया हूँ कि पहले से आपको बताने के लिए मैं इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो मैं यहाँ से क्या करूँगा, ओपन करूँगा। और ओपन करने के बाद आपको एक ऐसा ऐप है कि आपसे कुछ नहीं मांगता है, बस यहाँ पे आपको ओके कर देना है। थोड़ा नेट स्लो है दोस्त, घबराने की बात नहीं है। चलिए, जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे ऊपर आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे डायल्स, यानी आप कितने आदमी के पास डायल किए हैं, कॉन्टैक्ट, रिफर्स और गेटवी, यानी यहाँ से आप पैसा भी कमा सकते हैं। तो हमको पैसा नहीं कमाना है, हमको सिर्फ कॉल करना है। तो क्या करेंगे, कॉन्टैक्ट पे भी जाना है या डायल पर जाना है, बस सीखना, बस यही बात है। आपको करना क्या है, यहीं पे आप वीडियो आप शुरू से देख कर आते हैं और भगा करके या स्किप करके नहीं देखेंगे, उसके बाद बोलेंगे सर नहीं काम कर रहा है, तो कमेंट में गलत आप लोग सुझाव देते हैं। तो बस आपको करना क्या है कि सिंपल सा आपको यहाँ पे जाना है। और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे इस जीरो के देखिए, इसको क्लिक करके जैसे ही रखिएगा तो प्लस वहाँ पे क्या हो जाएगा, आ जाएगा। प्लस आने के बाद आपको हमारे स्टेट यानी कंट्री का कोड क्या होता है, +91 होता है। बस इतना ही आपको डालना है और जिसके पास आपको कॉल करना है उसका नंबर डाल देना है। जैसे में मेरा एक नॉन नंबर है, या मेरा ही नंबर जान लीजिए, तो इसमें मैं क्या करूँगा, अपना नंबर को डाल दूंगा। और डालने के बाद उसके पास यहाँ पे क्या करेंगे, कॉल करेंगे। क्या करेंगे, यहाँ पे कॉल करेंगे। कॉल करने के बाद जैसे ही उसको कॉल कीजिएगा तो एक दो बार कीजिएगा तो आपको ऐसा आएगा, या थोड़ा सा का तो आपको टच करते रहना है, टच करते रहना है। नेट थोड़ा स्लो है इसलिए।
तो स्किप कर देते हैं दोस्त थोड़ा सा का 1 मिनट के लिए। तो चलिए फ्रेंड, आपको ऐसा ही करना है। यहाँ पे कॉल मेरा नहीं लग रहा है, क्योंकि शायद मुझे लग रहा है कि जितना मिला था एक बार मैं इंस्टॉल किया था, तो देखिए हाँ ये 0 मैं कर दिया हूँ। यहाँ पे देखिए यू हैव 0 इन डायल मिनट्स, क्योंकि मैं 2-4 बार नहीं, मैं कितने बार देखिए नंबर पे मैं कॉल किया था, तो बहुत सारा नंबर पे मैं कॉल कर चुका हूँ। देखिए इसी तरह जैसे ही कॉल कीजिएगा तो आपको एड दिखाया जाएगा, और एड आपको यहाँ पे देखिए कहीं पे एड दिखाने के बाद क्रॉस का सिंबल देगा, इसको आपको कॉट कर देना है। और कॉट करके जैसे ही इसको कॉट कीजिएगा तो आपको क्या है, कॉल देखिए लग गया, तो लगेगा और उसके पास कॉल जाएगा जिसका यह नंबर होगा, लेकिन वो आपका नंबर वहाँ पे शो नहीं, यानी एक ऐसा नंबर आ जाएगा जो कभी कॉल उस पर लगेगा ही नहीं। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, और मेरे चैनल पर नई बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तब तक ले मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।